दिलदोज हादसे में जिला पुलवामा के लासीपुरा इलाके में ड्रीम एग्रो सीएस स्टोरेज में जहां काम चल रहा था, एक शख्स की मौत वाक़या हो गई है और 4 मजीद जख्मी बताए जा रहे हैं, जिनको अभी फौरी तौर के लिए श्रीनगर अस्पताल मुंतकिल किया गया है। आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि इस जो ड्रीम एग्रो सीएस स्टोरेज यहाँ पे है, इसका रूफटॉप जिसका काम पिछले 3 महीने से चल रहा था और बताया जाता है कि इनिशियल रिपोर्ट्स के मुताबिक ये काम कल शाम को ही कंप्लीट हुआ था इस छत का, और आज 3 साढ़े 3 बजे के करीब ये छत हल्की सी हवा चलने के बाद गिर गया है। और तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो क्रेन्स ट्रक्स खड़ी है, इनका क्या हाल है। और इसके नीचे 5 अफराद आ गए हैं और एक शख्स की, इसमें जो यहाँ पे काम करते थे, एक शख्स की उसमें मौत वाक़या हो गई है और 4 मजीद जख्मी बताए जा रहे हैं। ये फिलहाल अब तक की खबर है पुलवामा के लासीपुरा इलाके से। फिर से एक बार आपको बता दें कि ड्रीम एग्रो सीएस स्टोरेज का ये कोल्ड स्टोर है और इस पे पिछले 3 महीने से काम चल रहा था और आज यहाँ पे 3:30 बजे के करीब ये हादसा पेश आया। अभी भी आप बिल्कुल तस्वीरों में देख सकते हैं कि कैसा यहाँ पे पूरा जो सामान है बिखरा पड़ा है। ये छत जो है पूरी बहुत बड़ी छत है, पूरी बिखरी पड़ी है और एक शख्स की इसमें मौत वाक़या हो गई है और 4 मजीद को नाजुक हालत में श्रीनगर अस्पताल मुंतकिल किया गया है। लासीपुरा से मैं अर्जुमंद वानी, GK।